हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज की वीडियो हमारी टेस्टिंग के ऊपर और आप देख सकते हो आज हमारे पास है कितने सारे डिफरेंट टाइप के पटाखे, इन सभी का टेस्ट करेंगे और फिर देखते हैं वीडियो में कितना मजा आता है। तो फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले देखने को मिलती है यार इस टाइप की गन। यार देख सकते हो यार, एक नंबर की चलती है गन। देखते हैं ये कैसी चलती है और किस टाइप का इसके अंदर हमें साउंड सुनने को मिलेगा और इसके अंदर लगेगी इस टाइप की रिंग केयर। देखते हैं ये कैसी चलती है। तो उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा स्माइली वाला पटाखा। देखो कि यार सच में यार जोरदार चलता है। देखते हैं ये कैसा चलता है और किस टाइप की इसके अंदर लाइटिंग देखने को मिलती है। और उसके बाद आपको एक और नया आइटम देखने को मिलता है हमारा BMW वाली सूतली। यार इस सूतली का नाम है BMW। देखते हैं ये कैसी चलती है और किस टाइप का इसके अंदर साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा अजंता का 12 स्काई शॉट। यार सच में यार ये 12 स्काई शॉट है अजंता का और अजंता आइटम भी यार अच्छा खासा चलता है। देखते हैं ये कैसा चलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे श्री कृष्णा के छोटे छोटे स्काई शॉट, छोटे छोटे नहीं बड़े बड़े वाले स्काई शॉट। देखते हैं ये कैसे चलता है और किस टाइप का इसके अंदर साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलती है बड़ी साइज की चक्कर। देख सकते हो यार काफ़ी बड़ी साइज की चक्कर है। देखते हैं ये कैसी चलती है और किस टाइप की इसके अंदर लाइटिंग देखने को मिलती है और कितनी देर तक चल पाती है। उसके बाद आपको देखने को मिलते हैं ये है हमारे सनशाइन के छोटे छोटे अनार। देखते हैं ये कैसे चलते हैं और कितना मजा आता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे ब्रूस ली की सूतली। यार ये है हमारी ब्रूस ली की सूतली। देखते हैं ये कैसी चलती है और किस टाइप का इसके अंदर साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है ये है हमारे सेंथिल के छोटे वाले स्काई शॉट। देखते हैं ये कैसे चलेंगे और किस टाइप की इसके अंदर लाइटिंग देखने को मिलती है और कितना मजा आता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे वाडीवेल की ब्लूड बम। देखते हैं ये कैसी चलेगी और किस टाइप का इसके अंदर हमें साउंड सुनने को मिलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है इस टाइप के सायरन। देखते हैं ये कैसे चलता है, मिनी सायरन है। देखते हैं ये कैसे चलता है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे इस टाइप के जिल मिल। देखते हैं ये कैसी चलेगी और किस टाइप की इसके अंदर लाइटिंग देखने को मिलती है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारे कोक ब्रांड की स्पार्कल। देख सकते हो ये है हमारे कोक ब्रांड की स्पार्कल, जो कि एक ही पैकेट के अंदर हमें दो अलग अलग टाइप की देखने को मिलती है। एक ब्लैक और एक है सिल्वर। देखते हैं इनके अंदर लाइटिंग कैसी देखने को मिलती है। उसके बाद आपको देखने को मिलता है हमारा स्टैंडर्ड की पटाखों की लड़ी, जो कि यार जोरदार चलती है। देखते हैं ये कैसी चलती है और किस टाइप का इसके अंदर हमें साउंड सुनने को मिलता है। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करता हूँ। उससे पहले यार अभी तक आपने अपना भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलो मोड से अपडेट करते हैं हमारी BMW वाली सूतली का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो मिलेगा आग लगा दो। और अब तो सूतलियों का नाम भी BMW। ओ तेरी यार इसकी आवाज का भी गूंजी है। आपको इसमें मजा आया तो कमेंट में उसका नाम जरूर बताना। मिलेगा कैसी लगी? सुपर, कान में तीतरिया बोल गई। तीतरिया बोल गई मिलेंगे। तो चलो मोड से अपडेट करते हैं हमारे श्री कृष्णा के स्काई शॉट का और देखते हैं ये कैसा चलता है। और ये चल रहा है हमारा श्री कृष्णा का स्काई शॉट। हो गया और ये भी आया। ओ तेरे को कलर देखो यार, कलर काफी अच्छे थे यार। तो चलो मुझसे अपडेट करते हैं हमारे ब्रूस ली की सूतली का और देखते हैं ये कैसा चलता है। तो मिलेगा आग लगा दो। लग गई। What? ओ तेरे की यार ब्रूस ली तो यार जोरदार चला। मिलेगा कैसा लगा? सुपर। तो चलो मुझसे अपडेट करते हैं हमारे सेंथिल के स्काई शॉट का और देखते हैं ये कैसा चलता है। और ये चल रहा हमारा सेंथिल का स्काई शॉट, पेंटा स्काई शॉट सेंथिल का। कुछ इस टाइप का चलो। तो जो मोड अपडेट करते हैं हमारे स्टैंडर्ड की पटाखों की लड़ी का और देखते हैं ये कैसी चलती है। 100 वाली लड़ी है। तो मिलेगा आग लगा दो। और जोरदार चली। चलो ना इसका टेस्ट करते हैं। तो जो मोड अपडेट करते हैं हमारे 5 स्टार वाले सायरन का और देखते हैं ये कैसा चलता है। तो मिलेगा आग लगा दो। देखते हैं ये कैसा चलता है। और तेज चला चला। सेटे भी काफी तेज बजी पर ज्यादा देर तक नहीं चल पाई। तो जो मोड से अपडेट करते हैं हमारी वाडीवेल की ब्लूटूथ बम का और देखते हैं ये कैसी चलती है। मलिंगा आग लगा रहा है। ठीक ठाक थी। तो जो मोड से अपडेट करते हैं हमारे स्माइली वाले पटाखे का और देखते हैं ये कैसा चलता है। तो मलिंगा आग लगा दो। और आग लग गई। देखते हैं ये कैसा चलता है। और ये था हमारा स्माइली वाला पटाखा। चलो ना इसका टेस्ट करते हैं। तो जो मोड से अपडेट करते हैं हमारे अजंता के 12 शॉट का और देखते हैं ये कैसा चलता है। ये चल रहा है हमारा अजंता का 12 शॉट। देखते हैं ये कैसा चलता है। ओ तेरी चक्कर चला यार।
इसमें कुछ नहीं हुआ। ओ तेरी चक्कर, लेजर यार ये अलग है। और तेरी ये फटा। एक लेजर और एक क्रैकिंग। आपको ये पसंद आया तो कमेंट में इसका नाम, अरे यार है था यार। तो आपको ये पसंद आया तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। तो जो फ्रेंड्स अपडेट करते हैं हमारे छोटे से अनार का और देखते हैं ये कैसा चलता है। तो मलिंगा आग लगा दो। मलिंगा ने आग लगा दी इस छोटे से अनार को। देख सकते हो यार अनार काफी अच्छा चला। चलो ना इसका टेस्ट करते। तो जो फ्रेंड्स अपडेट करते हैं इस चक्कर का और देखते हैं ये कैसी चलती है और ये किस कंपनी की है पता नहीं। तो मलिंगा इसको आग लगा दो। और मलिंगा ने लगाई है चक्कर को आग। देखते हैं ये कैसी घूमती है। और धीरे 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 ओ थोड़ी टाइमिंग देखो, टाइमिंग यार। ओ तेरी टाइमिंग के चक्कर में लास्ट में फूट गई। कोई बात नहीं। मलिंगा आपको कैसा लगा? बहुत ही शानदार, लेकिन बीच में धोखा दे दिया। लास्ट में धोखा दे दिया। कोई बात नहीं। चलो ना इसका टेस्ट करते हैं। तो चलो टेस्ट करते हैं हमारे कोक ब्रांड की स्पार्कल का और देखते हैं ये कैसी चलती है। एक है सिल्वर और एक है ब्लैक। देख दो है ये कैसी चलती है। एक है ग्रीन साइड तक और चली नहीं, और दोनों चल चुकी है। देख सकते हो ये है अपनी कोक ब्रांड की स्पार्कल जो कि यार सच में काफ़ी अच्छी चल रही है। एक है ग्रीन और एक है येलो रेड। मैं भी क्या बोल रहा हूँ। देखते हैं ये कितनी देर तक चल पाती है। थोड़ा सा दूर दूर रखो। देख सकते हो यार कलर भी अच्छे दिख रहे हैं। जब दो कलर साथ में हो तो देखने में मज़ा भी आता है। देख सकते हो काफ़ी अच्छी स्पार्कल है। एवन और टाइमिंग देख सकते हो, इनकी टाइमिंग काफ़ी अच्छी है। लगभग 1 मिनट तक चल चुकी है और अभी तक हाफ जली है। देख सकते हो यार। इनको घुमाओ। अरे धीरे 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 घुमाओ। रहने दो रहने दो रहने दो रहने दो। देख सकते हो काफ़ी अच्छी चली है। थोड़ा दूर दूर रखो, दूर दूर। देख सकते हो अब कलर दिख रहा है ग्रीन है और ये रेड नहीं रेड। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यार ये स्पार्कल यार जोरदार चली है। आपको पसंद आए तो कमेंट में इसका नाम जरूर बताना। चलो ना इसका टेस्ट। तो चलो फ्रेंड्स अपडेट करते हैं हमारी इस झिलमिल का और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो मलिंगा आग लगा दो। और ये इस प्रकार का झिलमिल है। मैंने तो इसे बहुत कम जलाया है। देख सकते हो कुछ इस टाइप का जलता है। बच्चों को काफ़ी पसंद आता है ये पटाखा। क्योंकि इसमें ना तो कोई सोच रहा होता है और शांति से ये चलता रहता है चलता रहता है चलता रहता है। जैसे कोई स्पार्कल चल रही हो। तो मज़ा आया हो तो कमेंट में इसका नाम जरूर बता देना और मलिंगा और भी बता देना। और वैसे तो ये पटाखा जलाने के लिए बहुत अच्छा है। काफी अच्छा चला। चलो ना इसका टेस्ट करते। तो जो फ्रेंड्स आप टेस्ट करते हैं इस गन का और देखते हैं ये कैसी चलती है। और इसके अंदर लगती है ये रिंग कैप। तो हमने रिंग कैप तो डाल दी है। अब फटाफट से इस गन को लोड करते हैं और यहाँ से दबा कर अंदर लगाना होता है इस टाइप से। तो बनेगा इसका टेस्ट करो। कर दे। हाँ बहुत तेरी की खत्म। ओके। पर यार इसके अंदर मिसाइलें और लगती तो यार मजा आता था। पर यार इसके तो छेद ही बंद हो रहा है। छेद कहाँ गया? मलिंगा आपको छेद दिख रहा है? नहीं। कोई बात नहीं। हमारे पास एक और गन है उसका टेस्ट करते हैं। देख सकते हो ये गन है। तो इसके अंदर डालते हैं ये मिसाइल है और देखते हैं ये कैसी चलती है। तो जो फ्रेंड्स आप टेस्ट करते हैं इस छोटी सी गन का और देखते हैं ये कैसी चलती है। हमारी बड़ी वाली गन में तो बस रिंग कैप लगती है और इसके अंदर मिसाइलें तो लगती ही नहीं। मज़ा तो आता ही नहीं। कोई बात नहीं। हम इसके अंदर लगाएंगे इस मिसाइल है और देखते हैं ये कैसी चलती है। छोटी सी गन है। 45 रुपये या 55 रुपये के बीच में आती है। देखते हैं ये कैसी चलती है। और वो आपको देखने को मिलती है 450 की। अनमोल की आती है बहुत बड़ी गन। देख सकते हो यार ये है अपनी 55 रुपये की गन। मज़ा भी काफ़ी आता है। ओ तेरी की यार ये गई अच्छी। घूम नहीं रही यार। और हमारा साइड तक इसका ओ तेरी की यार काफ़ी अच्छी चली। ओ तेरी की यार मज़ा आ गया। देख सकते हो ये है 55 रुपये की गन और ये है अब हमारी 450 रुपये की गन जो कि यार काफ़ी बड़ी थी और पैसा भी बहुत लगाया बस दिखावे के लिए थी यार। ये तो चली तो कुछ नहीं। कोई बात नहीं। हमारी 55 रुपये की गन बेस्ट चली।